अगर आप बैठ के उठते हैं तो घुटनों से कट-कट की आवाज़ आती है और लेटकर जब लेग घुमाते हैं तो टक-टक की आवाज़ आती है या घुटनों में घिसावट हो गई है, इसे ठीक करने के लिए एक अच्छा ड्रिंक आपको बता रहा हूँ। आपको सफ़ेद पेठा यानी कि व्हाइट कद्दू का आपको 100 ml रस उसका सेवन करना है और सुबह नाश्ते के बाद में और दोपहर में आपको खाना खाने से पहले 100 ml कद्दू का रस आपको पीना है। आप देखेंगे कि आपका जो घुटनों में कट-कट की आवाज़ आ रही है, उससे आप राहत पा सकेंगे। 21 दिन ऐसा करके देखेंगे तो आपके घुटनों की जो समस्या है, कट-कट की आवाज़ आती है, उससे आप निजात पा सकते हैं। वीडियो ऐसे लोगों को ज़रूर शेयर करें जिनके घुटनों से कट-कट की आवाज़ आती है या घुटनों में घिसावट हो गई है। धन्यवाद।